Hello everyone, welcome you all. Today I will tell you the sound of letters K, L and M. आज मैं आपको बताऊंगी लेटर K, L और M की साउंड. So let's start with the letter K. सबसे पहले K से स्टार्ट करते हैं. तो मैं आपको एक स्टोरी सुनाऊंगी लेटर K की. कैलाश और कोमल दोनों भाई बहन थे. उनके घर में एक छोटा सा प्यारा सा किटन था और कैलाश और कोमल किटन को बहुत प्यार करते थे. एक दिन जब पढ़ाई करके दोनों थक गए तो कैलाश ने कहा चलो बाहर जाके खेलते हैं. तो कोमल ने कहा ठीक है चलो. कैलाश ने कहा लेकिन मैं तो काइट ही फ्लाई करूंगा, मुझे तो काइट फ्लाई करना अच्छा लगता है. तो कोमल ने कहा ठीक है तुम काइट फ्लाई करो और मैं फुटबॉल के साथ खेलती हूँ. तो दोनों बाहर चले गए. कैलाश काइट फ्लाई करने लगा और कोमल फुटबॉल से प्ले करने लगी. जब कोमल ने फुटबॉल में एक किक मारी तो फुटबॉल से आवाज आई क. उसने फिर से एक किक मारी तो फुटबॉल से फिर से आवाज आई क. उसने फिर से किक मारी तो फुटबॉल से आवाज आई क क क. So children, letter K says क क क. लेटर K की साउंड होती है क क क. अब हम देखते हैं लेटर K से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स. KAILASH कैलाश, KOMAL कोमल, KITTEN किटन, किटन मीन्स बिल्ली का बच्चा. KITE काइट, काइट मीन्स पतंग. KICK किक. KEY की. KENNEL कैनल, कैनल मीन्स होता है डॉग का हाउस. KETTLE कैटल, कैटल मीन्स केतली जिसमें टी बनाते हैं. KID किड, किड मीन्स बच्चा. KANGARO kangaroo. So children, K says क क क. K की आवाज होती है क क क. अब हम लेटर L की साउंड देखते हैं. अब मैं आपको सुनाऊंगी लेटर L की स्टोरी. एक दिन रात में ललित के घर की लाइट्स चली गई. अब जब लाइट्स चली गई तो डार्क हो गया, अंधेरा हो गया. तो ललित की मम्मी ने कहा रुको मैं अभी लैंप जलाती हूँ. तो उसकी मम्मी ने लैंप ढूंढा इधर उधर तो उसको मिला ही नहीं. तो क्योंकि लैंप तो ऊपर शेल्फ में रखा था. अब मम्मा ने कहा कैसे मैं इसको जलाऊं, लैंप को कैसे जलाऊं. तो ललित ने कहा मम्मा मैं आपको टॉर्च दिखाता हूँ, आप लैडर लगा के उस लैंप को निकाल दो. तो उसकी मम्मी ने लैडर लगाई और लैंप को निकाल दिया. और लैंप निकाल के फिर उन्होंने उसको जला लिया और उजाला हो गया, लाइट हो गई. तो मम्मी बड़ी खुश हुई. उन्होंने ललित को एक लॉलीपॉप दिया. तो लॉलीपॉप ललित को बहुत पसंद था. तो वो लॉलीपॉप को लिक करने लगा. जब लॉलीपॉप को वो लिक करने लगा तो उसको बड़ा मजा आ रहा था. तो वो गाना भी गाने लगा. तो वो क्या कहने लगा ला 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 लॉलीपॉप, ला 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 लॉलीपॉप, ला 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 लॉलीपॉप. सो चिल्ड्रन, L says ला ला ला. L की आवाज होती है ला ला ला. So let's see the words starting with letter L. लेटर L से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स देखते हैं. LALIT ललित. LIGST लाइट. LAMP लैम्प. LADDER लैडर, लैडर मीन्स सीढ़ी. LOLLIPOP लॉलीपॉप. LICK लिक. LOTUS लोटस, लोटस मीन्स कमल का फूल. LEMON लेमन, लेमन मीन्स नींबू. LETTER लेटर, लेटर मीन्स चिट्ठी.
L-E-G leg, L-I-P-S lips, L-O-U-S-E लाउस, लाउस में जूं जो सर में पड़ जाते हैं अगर हम सर सही से साफ नहीं करते हैं तो। L-O-G लॉग, लॉग मीन्स होता है टी का ट्रंक जिसको काट दिया गया है। L-E-A-F लीफ, लीफ मीन्स पत्ता। सो चिल्ड्रन, L says ल ल ल, L की आवाज होती है ल ल ल। अब हम देखते हैं लेटर M की साउंड। तो मैं आपको लेटर M की स्टोरी सुनाती हूँ। एक दिन संडे को छुट्टी थी तो मॉर्निंग में ममता बहुत देर से उठी और जब वो मॉर्निंग में उठी तो उसने देखा कि उसकी मदर मोमोज बना रही है। वो बहुत खुश हुई, उसको मोमो बहुत पसंद थे। तो मदर ने कहा, ममता बेटा जल्दी से मुंह हाथ धो लो, फिर मैं तुम्हें मोमोज खाने को दूंगी। तो ममता ने जल्दी से मुंह हाथ धोया और मोमो खाने के लिए आ गई। तो ममता की मम्मी ने मोमोज को एक मैट पर रखा। तो मैट पर जब रखा तभी बाहर से एक मंकी आ गया और जब मंकी आ गया तो वो मोमोज खाने लगा। तो ममता जोर से चिल्लाई, मम्मा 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 मंकी, मम्मा मंकी। सो चिल्ड्रन, M says मम्मा, M की आवाज होती है मम्मा। अब हम देखते हैं लेटर M से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स। MORNING मॉर्निंग, मॉर्निंग मीन्स सुबह। MAMTA ममता। MOTHER मदर। MOMOS मोमोज। MAT मैट। MONKEY monkey। MARKET market, market means बाजार। MAN man, man means आदमी। MANGO mango। MOUNTAIN mountain, mountain means पहाड़। MOUSE mouse। MOTORCYCLE motorcycle। MEENA मीना। MOON moon। So children, M says mama ma। तो आज हमने पढ़ा लेटर K की साउंड, लेटर L की साउंड और लेटर M की साउंड। लेटर K says क क क, L says ल ल ल and M says म म म। लेटर K की साउंड क, लेटर L की साउंड ल और लेटर M की साउंड म।